दोस्तों, ये लड़की अपने पैरों के उंगलियों में एक चिट्ठी दबाकर अपने पति के दोस्त को देती है, जिसमें लिखा होता है, तुम बहुत हॉट हो, क्या तुम मेरे बॉयफ्रेंड बनोगे? जिसे पढ़कर ये लड़का हैरान हो जाता है। तभी इसके पति के फोन पर कॉल आता है, तो उसके जाने के बाद लड़का बोलता है, तुम मेरे दोस्त के बीवी होकर मेरे ऊपर डोरा डाल रही हो, तुम्हें थोड़ा भी शर्म नहीं आ रहा है? तो लड़की बोलती है, इसमें शर्म की क्या बात है, तुम मुझे अच्छे लगे। तभी इसका पति आ जाता है। तब लड़का अपने दोस्त को चिट्ठी देकर बोलता है, तुम्हारी बीवी मेरे ऊपर डोरा डाल रही है, कैसी औरत से शादी किए हो? तो इसका पति गुस्सा हो जाता है और बोलता है, क्या कमी छोड़ा था मैंने अपने प्यार में? और इससे बोलता है, तुम ही मेरे सच्चे दोस्त हो। लेकिन आगे कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो दोस्तों, दरअसल ये लोग दोस्त का लॉयल्टी टेस्ट ले रहे थे।